अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं एक फ़ायर अलार्म बनाने लगा हूं जो कि फ़ायर को डिटेक्ट करते ही अलार्म भी देगा और एलईडी को भी ऑन करेगा। तो इसे थोड़ा सा मॉडिफाई करके हम बड़े लेवल का अलार्म भी बना सकते हैं। तो इस वक्त एक बेसिक सा बनाएंगे जिसमें ये एक छोटा बजर 5 वोल्ट वाला यूज़ करेंगे, लेकिन इसको थोड़ा सा हम मॉडिफाई करके तो बड़ा अलार्म भी बना सकते हैं। बहुत कम कंपोनेंट्स हैं इसमें। 2 ट्रांजिस्टर हैं BC547, एक फोटो डायोड है, एक रजिस्टर है 333K की, 1K की एक रजिस्टर है, एक एलईडी है और ये एक 5 वोल्ट का बजर है। तो चलिए मैं सर्किट को बनाता हूँ और फिर इसको हम टेस्ट भी करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमारा सर्किट कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसको टेस्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स, इसको हम 5 वोल्ट देंगे, पॉजिटिव, नेगेटिव। तो इसकी सेंसिटिविटी भी देखिए काफ़ी ज़्यादा है। तो इसकी सेंसिटिविटी को बढ़ाने के लिए जो फोटो डायोड है इसके सामने हम एक लेंस भी लगा सकते हैं, तो फिर इसकी जो रेंज है वो बढ़ जाएगी। तो ये थी आज की वीडियो। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अल्लाह हाफिज़।